अगर आप मुझे 1 करोड़ रुपीस भी दोगे तो भी मैं ये जॉब नहीं करूंगा। तो अंडर वाटर वेल्डिंग जो दुनिया की सबसे खतरनाक जॉब है, जिसे 99.9% लोग नहीं संभाल पाते, जिसमें वेल्डर पानी के नीचे 8000 फीट की गहराई तक जाकर ऑयल ड्रिंक जैसे बड़े मरीन स्ट्रक्चर को रिपेयर करते हैं। और पूरी दुनिया में केवल 30,000 के आसपास अंडर वाटर वेल्डर है जिनकी डेथ रेट है 15% पर वर्कर। ऑन एवरेज 13 अंडर वाटर वेल्डर हर साल इलेक्ट्रिक शॉक और ब्लास्ट के कारण अपनी जान गंवा देते हैं। और आप यकीन नहीं करोगे कि इस काम की उन्हें हर साल $1,30,000 यानी 10,90,000 रुपीस दिए जाते हैं। अगर आपको मौत से खेलने का शौक है तो ये जॉब आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है।